मिक और उसके डैड मछली पकड़ रहे थे। तभी अचानक मिक पानी में गिर गया। उसके डैड पकड़ने के लिए गए लेकिन मिक को पानी में गिरने से बचा नहीं पाए। मिक जिस जगह पर गिरा उसी जगह पर एक ऑक्टोपस रहता था। ऑक्टोपस ने मिक को डूबने से बचा लिया। तभी उसके डैड भी पानी में मिक को खोजते हुए पहुंच गए। उसके डैड को लगा ऑक्टोपस ने मिक को खा लिया है। उसके डैड जैसे ही ऑक्टोपस पर हमला करने जा रहे थे तभी उनकी नजर मिक पर पड़ी। उसके डैड मिक को लेकर बाहर आ गए। एक दिन जब वे मछली पकड़ रहे थे तो ऑक्टोपस का बच्चा पानी से बाहर आ गया। बच्चा मरने वाला था। उसके डैड ने बच्चे को उठाकर पानी में डाल दिया। ऑक्टोपस ने मिक और उसके डैड को धन्यवाद कहा। दोनों अच्छे दोस्त बन चुके हैं। कहानी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।